हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। और गाइस, ये मैं क्लैश स्क्वाड रैंकर मैच खेल रहा था और भाई क्या ही गजब मैच गई। आप देखिए वीडियो को और एंजॉय कीजिए। और ये सामने से बंदा आया और ये हेडशॉट भाई। और एक आता हुआ क्या है से हेडशॉट, क्या है और हेडशॉट भाई। मतलब G18 क्या ही चल रही है, मक्खन जैसे हेडशॉट लग रहे इससे, मज़ा ही आ गया। और एक और बंदा आता है, हम चौथा किल कर पाएंगे। देखते हैं गाइस, हमारे टीममेट मार ना दे उसे बस। Double kill! Triple kill! अरे नहीं भाई, मार दिया यार।